नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे खांसी कितने प्रकार की होती है और ये क्यों होती है। दोस्तों, खांसी तीन तरह की होती है: काली खांसी, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि खांसी किन किन कारणों से हो सकती है। दोस्तों, जब फेफड़ों की नसों पर अधिक दबाव होने या दिल का एक हिस्सा बड़ा हो जाने पर खांसी की समस्या होने लगती है। इसे दिल का अस्थमा भी कहते हैं। और लगातार और लंबे समय तक चलने वाली खांसी किसी बड़ी बीमारी का कारण भी हो सकती है। गले में संक्रमण, फेफड़ों का संक्रमण, निमोनिया के कारण खांसी भी हो सकती है। आज हम आपको जो खांसी का एक ऐसा बेहतरीन नुस्खा बताएंगे जिससे आपको कैसी भी खांसी हो वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है थोड़ा सा गुड़। दोस्तों, गुड़ हाजमे के नज़रिए से भी बहुत ही अच्छा होता है। अब आपको दूसरा इंग्रेडिएंट लेना है काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च के अंदर फ्लेवोनाइड्स, कैरोटीन्स और अन्य एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है। ये आपकी बलगम व सूखी खांसी की समस्या को जड़ से ख़त्म करेगी। अब आपको काली मिर्च और गुड़ का एक काढ़ा बना लेना है, जो कि मैंने पहले से ही इस काढ़े को तैयार कर लिया है। अब दोस्तों, आपको तीसरा इंग्रेडिएंट लेना है जो कि एक बहुत ही अहम है। ये है 1 चम्मच शहद। दोस्तों, शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो बैक्टीरिया को नष्ट करने में मदद करते हैं। इसमें उच्च मात्रा में पोटेशियम, कॉपर, फास्फोरस होता है जो शरीर के कार्य को सामान्य रखने में मदद करता है। अब इस शहद को इसमें मिला कर लीजिए। दोस्तों, अब आपका काढ़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इस काढ़े का सेवन आपको रात को सोते समय करना है। इसके 4 से 5 दिन के सेवन मात्र से आपको चाहे कैसी भी खांसी हो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाओगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ में बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे आप तक हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच सके। धन्यवाद।